الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھی الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا رحمت للعالمین بھائی شاہ صاحب فرمارے نے پچھلے سال بھی ناشری پڑھی تھی پھر سناؤ تو مل کے میرا خیال ہے تو میرے نال پڑھو گی بھائی بڑے مشہور زمانہ ناشریف مصطفیٰ آئے دہائیاں پادیو دہائی بولو مصطفیٰ آئے دہائیاں بھائی انج نہیں ہاتھ اٹھا کے مدینے تک آواز جاوے مصطفیٰ آئے دہائیاں پھر پڑھے آجے مصطفیٰ آئے دہائیاں بہ گیا مصطفیٰ آئے آئے دہائیاں بہ گیا رب اگے سجدے خدایاں بہ گیا اے خدایاں بہ گیا مصطفیٰ آئے دہائیاں بہ گیا اور تو جنا دی کٹھڑی چک کے ٹر پیو چک کے ٹر پیو حق دی راتیں پیرو مائیاں بہ گیا مصطفیٰ آئے دہائیاں بہ گیا رب اگے سجدے خدایاں پہ گیاں
और सच्चा दिन चढ़िया खजूरा उग पया सच्चा दिन चढ़िया खजूरा उग पया कुफर दे चेहरे ते छाइयां पै गया मुस्तफा आए दुहाइयां पै गया रब अगे सजदे खुदा اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بطحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات تکوین کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم عدباد صدر محفل و جان محفل پیر طریقت و رحمر شریعت آل رسول نصر رسول خون بطول جناب صاحبزادہ پیر سید محمد سیہ صاحب دامت برکاتہ مولا علیہ انتہائی واجب القادر واجب الاحترام مدد محترم علماء کرام نات خانہ نشیر لسان بانیان محفل نقیب محفل مززین علاقہ مہمانان گرامی زی احتشام حاضرینو سامن کرام اجدہ اپاکیزہ اجتماع سلانہ محفل ملاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دے سکاؤں گل بہار دے در نکات پذیرے شکر گزاراں عزیزم میرے برادر مکرم جناب بھائی محمد شاہد المروف لبا صاحب اور انہ دے سارے معاونین خصوصاً جناب محمد عادل خان صاحب لنگڑیال جناب عبدالحی لنگڑیال صاحب شمس گمن صاحب جناب حافظ قیصر رضا صاحب جناب قاسم نمبردار اور خصوصی طور پہ ہر سال دی طرح اس سال بھی جناب محمد عادل خان لنگڑیال ولد محمد رفیق ٹھیکیدار صاحب نے دو عدد عمرہ دے ٹکٹ اپنی دادی اور دادا مرحوم دے اسال ثواب دے سلسلے پیش فرمائے اور دیگر تمام احباب حاجی محمد سہیل رفیق صاحب حاجی محمد ارشد رفیق اسد رفیق صاحب جو بھی احباب اس محفل مبارکہ واسطے اپنی کاوشاں ہر سال پیش فرما دن اللہ رب العزت اس رات صدقہ جس رات صبح نو حضور اپنی ماں دی گودی چ تشریف لے کے آئے اللہ ساڑی اج دی رات بھی قبول فرمائے اور ان تمام احباب دی خدمات نو بھی قبول فرما کے رب تعالی اجر کثیر عطا فرمائے قرآن مجید دے اللہ نے ارشاد فرمایا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین اللہ فرماندا ہے اللہ توبہ کرن والے نو تے پاک لوگوں نو بڑا پسند کردے حضور نے فرمایا اللہ آپ بھی پاک تے پاک چیزاں نو پسند کردے رب دی راہ تے پیسہ انہاں لوگوں دا قبول ہوندا جنہاں دا پاک ہوندا دولت اللہ کریم نے بڑے لوگوں نو عطا فرمائی خوش بخت لوگ جنہاں نو اللہ کریم اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے تے اپنے ذکر اپنی راہ وچ خرچ کرن دی توفیق عطا فرماوے او کتنے خوش بخت نے جڑے ہر سال عمرے دا ٹکٹ بھی دین دین اتنے سارے اہتمام کر دین میرے تواڈے واسطے لنگر دا اور اتنے اہتمام کیتے جان دین مہماناں نے گرامی نو بلایا جاندا ہے ایک محفل نو سجاون واسطے پوری ایک ٹیم اور اس ٹیم دی کئی مہینے دی محنت درکار ہوندی ہے پھر محفل سجدی ہے او کسے بابے آکھیا سی کہ پانی پرن مٹیاریاں تے رنگا رنگ گھڑے پریا اس دا جانی ہے جس دا توڑ چڑے تو اے جدو توڑ چڑھدا پھر خوشی کیسی ہوندی ہے اے صبح پائی شاید لبا صاحب نو پوچھیا جے کہ جدو محفل کامیاب ہو جاوے پھر کتنی خوشی ہو سارے مہینے دی تھکاوٹ اتر جاندی ہے بڑے خوش بخت نے سارے دوست گاؤں والے جڑے انہاں دے نال ماشاءاللہ ہر سال بڑے معاون اور مددگار ہوندے اللہ تبارک و تعالی سارے نکاوش نو قبول فرمائے تسی بڑے خوش بخت ہو یقین کرو تواڈے وال ویکھنا شیطان ضرور کدھر بیٹھ کے روندا ہوے گا ہاں شیطان سوچدا ہوے گا میں واٹس ایپ فیس بک انٹرنیٹ کیبل جیسیاں ترشیاں دے کے ویکھ لیاں
मुहम्मद दे नौकरां दा नशा ही नहीं पिया उतरदा। रात अद्धी तो ज्यादा गुजर गई, अजे भी नौजवान देख लो महफिल च ज्यादा बैठे, और इस दौर के अंदर नौजवानों नू रात गए तक महफिल च बिठाना बड़ा मुश्किल काम है। रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी निगाह फैज़ है तुहाडे ते कि हुजूर ने जिंदगी दी एक रात फिर अपने जिक्र च गुजारन दी तौफीक अता फरमाई है। अल्लाह करीम कबूल फरमाए, बड़े खुशबख्त हो। यकीन करो जो कियामत ने रातां दे जगरातां दा मुल पैना ना ते तुसां उस वेले ख्वाहिश करनी या अल्लाह कदे सारी जिंदगी दी रातां ही हुजूर दे जिक्र च गुजार के आ जांदा। खुशबख्त हो। नकीब साहब ने अल्लामा साहब ने माशाल्लाह बड़ा महजूज फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला मजीद बरकत और लाहां दे अंदर अल्लाह नुतक दे अंदर बरकत अता फरमाए। शाह जी किबला दा साया अल्लाह ताला सारे अहले सुन्नत व जमात हमेशा सलामत रखे। सना खाना ने रसूल ने माशाल्लाह सारी रात इंतजार भी किया और तुहानू महजूज भी कर किया। रब ताला ए नबी पाक दे गुलशन दियाँ बुलबुलां हमेशा चहकदियाँ रहन ते रब ताला हाजरियां कबूल फरमाए। ग्रामी कदर हजरात भाई शाहिद साहिब सारा साल कैरी डिब्बा लैके ते अपने नौजवान पिंड दे लैके बड़े सारे नौजवान सारा साल सियालकोट दे जिले दी कोई महफल नहीं छोड़दे। हर महफल ते कमोवेश पहुँचते हैं। सर्दी गर्मी आंधी तूफान नहीं वेखते, सारा साल मुहब्बतों का इजहार मेरे नाल करदे ने। ते ये सारा साल जिहड़ा मेरे ते उधार चढ़ाते ना वो एक दिन मैं उतारन वास्ते आना वह अज का ही दिन है। तो अल्लाह करे कि इनका उधार मेरे तो उतर जाए मुहब्बत का। अल्लाह ताला इन्हों की मुहब्बत को हमेशा इंजी रखे मेरे वास्ते। मैं कह रहे सन कि अब सानू नबी पाक का मिलाद इस हवाले ना सुनाओ कि मिलाद कुरान च है कि नहीं, तो मैं कुरान पाक चो अज मिलाद सुनाना तो उन्हें। फिर कह रहे सन सानू मिलाद की बरकत भी सुनाओ, और एक आखिर ते वाक्य बड़ा मरूफ है कहते रहे वह सुना दो, मैं तुम्हें आखिर ते जाकर दसांगा किड़ा ते इंशाल्लाह मैं सुना देवगा। कुरान मजीद भी आयत मुबारक मैं मिलाद शरीफ के हवाले नाल ही पढ़ने का शर्फ हासिल किया। याद रखिएगा कि दीन सिर्फ नमाज रोज़ा हज ज़कात अमाले सालेहा दा नाम नहीं। अगर सिर्फ नमाज रोजा हज जकात अमाले सालिहा ही दीन है ते वदुहा कह के अल्लाह ने अपने यार दे चेहरे दा जिक्र कुरान च क्यों कीता है। अगर दीन सिर्फ नमाज रोजा हज जकात ते अमाल ते फराइज दा नाम है ते फिर वल्लैल कह के अल्लाह ने अपने महबूब दियां ज़ुल्फां दा जिक्र कुरान च क्यों फरमाए। अल्लाह ने बमा यंतिकु अनिल हवा कह के अपने महबूब की जुबान ने पाक का जिक्र क्यों किया। अल्लाह ने माज़ा गल बसर कह के अपने महबूब दी अखियां का जिक्र क्यों किया। अल्लाह ने अलम नशरह लका सदरक कह के अपने यार दे सीना अकदस का जिक्र क्यों किया। अल्लाह ने बबा दान अनका विजर कह के अपने महबूब की कमर ते अपने महबूब की कंड का जिक्र क्यों किया। यतुल्ला कह के अपने यार दे हत्थां का जिक्र क्यों फरमाया। अल्लाह ने ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद कह के अपने यार दे टोर ते अपने यार दे शहर दा जिक्र क्यों फरमाया। लामरु का कह के अपने यार दी जवानी दा जिक्र क्यों फरमाया। सारी आयात दस रही कि दीन ते कुरान सिर्फ नमाज रोजे ते अमाल दा नाम नहीं है। रब्बे काबा दी कसम उठा के कहना, रब वल्लैल कह के कुरान च दसना चाहता है तेरा ते दीन मुहम्मद दी जुल्फां तो पेश शुरू होता है, तेरा ते दीन ही मुस्तफा दी जुल्फ तो शुरू हो रहा है। हो सकता कोई मैंने पढ़िया लिखा नौजवान पूछ लवे आसी साहब जुमला क्यों बोलिया कि दीन नबी दी जुल्फां तो शुरू हो रहा है, उसकी वजह की है। कुरान मजीद दी सूरह बकरा दा पहला लफज हरफ की है, अलिफ लाम मीम। तकरीर बिला तमहीद इस वास्ते शुरू की है कि तुम बिला तमहीद सुभान अल्लाह कहनी शुरू करवा दो। अलिफ की है। उलमा ने फरमाया कि हरूफ मुकत्तआत च इन्हां दा तर्जमा कोई नहीं, मायने कोई नहीं। कुरान मजीद च जितने हरूफ मुकत्तआत ने इन्हां दी जिब्रील नूं भी समझ नहीं आई। जद जिब्रील ने अर्ज की ना अल्लाह फरमांदा काफ, हजूर ने फरमाया अलिम तो मैं जान गया। जिब्रील अर्ज की अल्लाह कहंदा हा, हुजूर ने फरमा अल्लाह फरमांदा ते मैं अलिम तो जान गया। अर्ज की थी या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमांदा या, फरमा अलिम तो आइन अलिम तो साद अलिम तो। अर्ज की थी या रसूल अल्लाह आसमानी सारी किताबां ते सहाइफ मैं लेके आया मगर इन लफ्जां दी ते मैनू समझ नहीं आई। हुजूर ने फरमाया जिब्रील इसरम बैनल्लाह व रसूलही, फरमाया ए अल्लाह ते रसूल दे राज दीयां गल्लां ने या खुदा जानदा या मुस्तफा जान देने। कुरान मजीद दा कोई भी तर्जमा किसे जुबान दा उठा के वेख लो अलिफ लाम मीम दी जगह अलिफ लाम मीम ही तर्जमे च लिखा होगा, इहदा तर्जमा नहीं।
मगर आशिका ने तर्जमा किया, अहले लुगत ने नहीं किया। आशिका ने फरमाया जब नबी पाक अपनी जुल्फा मुबारक दर्शवांदे सन ना कटिंग करानी ते नबी पाक अपने कन्ना मुबारक दे दरमियान तक कट लगवांदे सन, यानी कि इथे तर्शवा लैंदे सन। ओ जुल्फा हो जांदियां सन सिद्धियां ते ओ बन जांदी सी अलिफ। जदों चंद दिन गुजरते सन नबी पाक ने जुल्फा मुबारक तरछवाया, तो जुल्फा बद के जदों कन्ना की लौ तक आदि सन, बिच छोटे छोटे कुंडल पै जाते सन, वह बन जाती सी लाम। तो जदों जुल्फा मुबारक बद के यार दे शाने ते यार दे कंधिया तक आदि सन ना, तो बिच कुंडल बन जाती सन गोल, तो वह बन जाती सी मीम। केड़ा कुरान पढ़ के मुहम्मद दियाँ बेअदबियाँ करना, तेरा तो कुरान मुहम्मद दियाँ जुल्फा तो शुरू हो गया। हुण सुननी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह। भाई हाथ चुक के बोलो, मैनू पता लगे मैं सरकार दे जूंदे ते जागदे दीवाने नाल गल करनी है। मैंने आख्या सी कुरान चो मिला सुना, मैं तुहानू प्योर कुरान चो खालिस मिला सुना मां लगा। पढ़ा कुरान भाई, कुरान पढ़ा, कुरान भाई, कुरान भाई, कुरान भाई, कुरान भाई। जे तुसी इंज दी सुभान अल्लाह फरमानी मैनू पहले दस दे, मैं फोन ते तकरीर सुना देंदा। तुसी सुभान अल्लाह दा मैसेज कर देंदे, मेरा सफर बच जांदा। मैं ओ माड़ी खुखरा तो गुजरात के एरिए चो तकरीर करके हूँ तुहाड़ी खिदमत च हाजिर होया। सवेरे फिर मेरा बड़ा लंबा किधरे सफर होना है, तो ये तुहाड़ी सुभान अल्लाह दी जिहड़ी मैनूं रोज़ शाम नूं ताज़ा दम कर देंदी है। मैनूं सुभान अल्लाह सुनाओ, मैं तुहानूं मदीने लै जावां। हाथ जिहड़ा नहीं ना चुकदा नाल दा बंदा सहारा करो, थक भी जांदे ने बेली इस वेले रात दे। मैं दुआ करना या अल्लाह जिहड़ा उच्चा बोले दोवें उमड़े ते टिकट उहदे निकल आवां। शाह जी आमीन फरमाया जे कबूल हो जे या अल्लाह। उमरे दे ते दो टिकट ने, पर जेड़ा सब तो उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आओ है। हुण जेड़ा इस तो उच्चा बोलिया जे रात सौवें ते कमली वाला आप आ जावे, ते जेड़ा इस तो उच्चा बोले तेरा की जांदा नूं जागदे महफिल च सोहणे दा दीदार करा दे। मेरा दिल करता अगले साल तक जदों गुलबहार फरिश्ते झुके वेखन ना, ते फरिश्ते एक दूसरे नूं कहन आओ जगह सी जिथे नबी करीम दा मिलाद होया, ते सुन्नी सुभान अल्लाह कह के गए साल। माशाल्लाह सुनिए कुरान, अल्लाह री रिजा फरमा कुल बि फदलिल्लाहि व बि रहमतिहि अबिदालिक फलयफरहु हुवा खैरुम जश्न मनाया कुरान च फरमाया अल्लाह ने फरमा मेनू जश्न मनाने वाले पसंद नहीं। अर्ज की अल्लाह तेनू ते पसंद नहीं जेड़े जश्न मना, अल्लाह ने फरमा उंज मेनू जश्न मनाने वाले पसंद नहीं, पर जे मैं फजल ते रहमत करा फिर जश्न मना लिया। आज हुन अल्लाह ने कुरान च फरमा फजल हो जाए रहमत हो जाए जश्न मनाना है, जश्न मनाना है। नौजवानों आओ अल्लाह दी बारगाह च अर्ज करिए, या अल्लाह फजल की है ते रहमत की है। अल्लाह ने फरमाया अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा व बशिरिल मुमिनीन बि अन्न लहुम मिनल्लाहि फदलन कबीरा। परवरदिगार ने फरमा कमली वाले आओ, असा तेन नबी भी बनाया शाहिद भी बनाया, असा मुबशिर ते नदीर भी बनाया, असा दाई लल्ला भी बनाया, असा मजून भी बनाया, असा सिराज मुनीरा भी बनाया। अल्लाह फरमाया बाबा शिरिल मुमिनी अल्लाह ने फरमाया मुबारक होवे तुहाडे कोल मेरा यार मेरा बड़ा फजल बन के आ गया। अल्लाह ने फरमाया फजलन कबीरा अपने यार पर रहमत इशारा किया, फरमाया जालिका बदलुल्लाह يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم। अल्लाह ने फरमाया
कमली वाला मेरा फजल है, अर्ज की थी आला सी तेन फजल समझ दे रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया मैं फजल नहीं, फरमाया वल्लाहु ज़ुल फजल, फरमाया मैं ते फजला वाला वा फजल ते मुहम्मदी जादे। अल्लाह ने जद याद फजल का जिक्र फरमाया, फरमाया फलौला फजलुल्लाह अलैकुम व रहमतहु लकुनतुम मिनल खासिरीन। अल्लाह ने फरमाया जे मेरा यार मेरा फजल बन के ना आउंदा तुसा घाटे च रह जाना सी। अर्ज की थी अल्लाह पता लगिया तेरा फजल कमी वाला है, अर्ज की थी अल्लाह तेरी रहमत कौन है। अल्लाह ने रिजा फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह ने रिजा फरमाया मेरा फजल भी कमली वाला है, तेरी रहमत भी कमली वाला है। फरमाया बद गुरु ने मत अल्लाह अलैकुम इज कुनतुम अवदान फअल्लाह फबैन कुलूबिकुम फअसबहतुम बिनिमतिही इखबाना। अल्लाह ने फरमाया मेरा फजल भी कमली वाला, तेरी रहमत भी कमली वाला, तेरी नेमत भी कमली वाला। अर्ज की दिया अल्लाह कोई औलाद नु फजल समझदा है, कोई माल नु फजल समझदा है, कोई अपनी शोहरत नु फजल समझदा है, कोई हुसन नु फजल समझदा है, कोई कोठी ते कार नु फजल समझदा है। अर्ज की दिया अल्लाह अपने यार नु केड़ा फजल दे के भेजे आई। अल्लाह फरमाया कमली वालिया किसे नु मैं एक फजल अदा कीता, किसे नु मैं दो फजल अदा कीते। फरमाया सुनया तेनु मैं दे के फजल नहीं भेजिया, तेनु बना के इजदा फजल भेजिया है। जिधरों जिधरों लंघदा जावेगा फजल करदा ही जावे, मैं दसना चाहना कुरान चो मिलाद के हवाले नाल इस तो बड़ी मक्की दलील देवा कि अल्लाह फरमांदा फजल ते रहमत होवे ते जश्न मनाओ। आप ही कहता फजलन कबीरा मेरा वड्डा फजल कमली वाला है, ते रहमतन लिल आलमीन फरमाया मेरी रहमत भी कमली वाला है। मैं दसना ये चाहना गुलबहार दे नौजवानों आ जेड़ा पंडाल च बिठाया ना मैनू ते तुहानू ये भाई शाहिद लब्बा ते इन्हां दी टीम ने नहीं बिठाया, सानू रब दे कुरान ने बिठाया, सानू रब दे कुरान ने बिठाया। आले लमदरात शरीफ फरमा ने अल्लाह ने कुरान च ये नहीं फरमाया फलिया बदू मैं जशन जदो फजल ते रहमत करा फिर इबादत करो, नहीं अल्लाह ये नहीं फरमाया फल यरकऊ रुकू करो, ये भी नहीं फरमाया कि मैं तुहाडे ते फजल ते रहमत करा ते फल यनफाऊ खैरात करो, नहीं अल्लाह ने ये भी नहीं फरमाया कि जदो मैं फजल ते रहमत करा ते फल यसजदू सजदे करो, अल्लाह ने फरमाया फल यफरहू फरहत करो जशन मनाओ। कदों जदो फजल ते रहमत होवे आ जड़ी असी महफल सजा रहे ना आ जड़ा 12 रबी अव्वल नु तुसा जुलूस निकाले आ जड़े नारे लगा रहे हो कि अल्लाह दे कुरान दी असी तशरीह दे तहत असी रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फजल दा आया जशन मनान। याद रखिएगा लोग कहंदे ने कुरान च मिलाद कोई नहीं, मैनू कसम रब्बे मुहम्मद दी अलिफ लाम मीम दी अलिफ दी चोटी तू लैके वनास दी सीन दे घेरे तक ये सारा कुरान मुहम्मद दा मिलाद है, सारा कुरान ही मुस्तफा दा मिलाद है। क्यों मिलाद दा माने की है हजूर दे खसाइस हजूर दे खसाइल हजूर दे शमाइल हजूर दे मौजजात ते हजूर दे कमालात इहदा जिक्र करना इहनू कहंदे ने मिलाद दे मुस्तफा। ते कुरान सारा ते यही सारा कुछ बयान कर रहा है। गिरामी कदर हजरात असी आए हैं अल्लाह दे फजल दा शुक्रिया अदा करन क्योंकि कोई किसी नू अपना महबूब नहीं वेंदा, और यार देना ते दर किनार कोई ते अपना महबूब वेखन नहीं देंदा है ना, क्योंकि दिल करदा मेरे महबूब नू कोई वेखे ना, ते महबूब सोहना होवे ते फिर ते दिल करदा नू कोई भी ना वेखे, ये मैनू वेखे मैं इहनू वेखां। वो किसी हिंदी दे शायर ने आख्या सी नैनन में जो आन बसो
नैनन में जो आन बसो तो मैं नैना झांप ही लूं, ना मैं देखूं और को ना तोहे देखन दूं। जो कोई अखियां च बस जल करदा महबूब नु अखियां च बस आलमा ते फिर अखियां कर लवा बंद, ना इनू कोई वेखे ना मैं किसे नु वेखा ना इनू वेखन देवा। ओ लोग ते अपना महबूब वेखन नहीं देंदे, ओदा शुक्रिया अदा ना करिए जिन्हें महबूब ही सानू दे दिता है। असी माफले मिलाद मना के ओदा शुक्र अदा करना या तेरा शुक्र है मौला कि तू सानू अपना महबूब अता किया। और दूसरा असी नबी पाक दी अम्मी जान मुबारकबाद देने आने हैं कि सैयद कायनात तुहानू मुबारक होवे, खुदा दा माही तुहाडे वेड़े तशरीफ लेके आया। ताइयों ते असी माफला करके पे कहने हैं फजल रब लोला और क्या चाहिए, फजल रब लोला और क्या। सिर्फ दसन वास्ते के फजल किनू कहंदे ने, ते मैं तुहानू बहुत लंबी चौड़ी तमहीच नहीं उलझाना। रल के आओ मिलाद पढ़ी, हाथ खड़ा करो ते लहरा के पढ़ना है फजल रब्बुल औला। और हुण जिन्हें जिन्हों फजल मिले वो हाथ खड़ा करे, मिल के सारे मेरे नाल पढ़िए फजले रबुलौला और क्या चाहिए, और मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए। आओ नौजवानों जड़ा पूछे मिलाद कुरान जगीते लिखे आओ, मैं तुहानू कुरान मजीद की आयात सुनावा। अल्लाह फरमा कद जाकुम मिन अल्लाह नूरुन व किताबुन मुबीन, लकद जाकुम रसूलुन मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफ रहीम। तीसरी आयत पाक अल्लाह ने फरमाया या अय्युह अन्नास कद जाकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम व अन्ज़लना इलैकुम नूरन मुबीन। एक दो तीन चार पांच दस भी आयत नहीं, कुरान मजीद दियां सारियां आयात च अल्लाह मिलाद बयान कर रहे। कदे बद्दुहा कह के, कदे वल्लैल कह के, कदे यार दी जवानी दा जिक्र करके, कदे बबाल दी बबा वलद कह के अल्लाह कदे हुजूर दे वालदैन दा जिक्र फरमा रहा, कदे उहदे शहर दा जिथे यार ने जन्म लिया उस शहर मुकद्दस दा जिक्र, कदे वालदैन दा, कदे महबूब दे आवन दा। इहनूं ते मिलाद कहिंदे ने, और मिलाद की है भाई। सरकार दे आमन दा जिक्र करना, अम्मा हलीमा दी कुल्ली दा जिक्र करना, कदे सैयदा आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दा जिक्र करना, कदे नबी पाक दे वालदैन हुजूर दे खानदान दा जिक्र करना, इन्हों ते मिलाद किया जांदा है। ते ए सारा कुछ ते अल्लाह कुरान च बयान फरमा रिहा। गिरामी कदर हजरात 15 सदियां गुजर गईयां, अहले सुन्नत व जमात गली गली नगर नगर यार दा मिलाद मना रहे। क्यों? 1,24,000 नबी आए, हर नबी दा मिलाद मेरे नबी ने सुनाया, हर नबी दा जिक्र मेरे नबी ने सुनाया। एक दिन ख्याल आया या अल्लाह मेरे बाद नबी कोई नहीं ते मेरे जिक्र कौन करेगा। अल्लाह पर मैं सुनया तू सारे नबिया दे मिलाद जिक्र सुना जा, की होया जे तेरे बाद नबी कोई नहीं, मैं तेन नौकरी है जे दे देवा गज गली गली तेरे मिलाद ना हो जा तो मैनू मुहम्मद रब कौन आखेगा। अल्लाह ने साड़ी ड्यूटी लगा दी थी मेरे यार दा मिलाद मनाओ, मनाओ मेरे यार दा मिलाद। ताइयो सुनी गली गली आख देने आ गया सोना कमली दी चुंब मार के चिटियां रावां बड़े वेखदे रह गए, आ गया सोना कमली चुंब मार के
दियां रावां बड़े वेखदे रह गए ते नीमियां दा परौना ए साडा नबी उठियां ते कड़े वेखदे रह गए। हदीस पाके चाहुंदा एक दिन मेरे नबी सहाबा च तशरीफ लिया ते सहाबा ना गल्लां पे करदे हजूर बैठ के फरमा साहब दसो की गल्लां पे करदे सो। अर्ज कीती या रसूल अल्लाह असी अल्लाह दा शुक्र पे अदा करदे सा कि अल्लाह ने अपना महबूब सानू अता कीता है। हदीस ना होवे मैं जिम्मेदार हां जेको पूछे मिलाद किते लिखे, हालांकि मैं कदे इख्तिलाफी गुफ्तगु नहीं कीती। ये है भी इख्तिलाफी नहीं, ये इख्तिलाफी गल नहीं। जेड़ा बंदा अपना अकीदा बयान ना करे वह गैरतमंद नहीं आता। साडा ते अकीदा है ही ते कुरान ते हदीस ते सहाबा के बारे दवानु लाए अलैहि मजमाईन ते अकबाल गिरामी कदर हजरात सहाबा ने हुजूर ने फरमा की पे कर दे सो। अर्ज की या रसूल अल्लाह असी तुहाडा जिक्र पे कर दे सा ते असी कह रहे सा रब ने साडे ते किड्डा वड्डा एहसान कीता है कि अपना महबूब सानू दिता है। हुण अगला जुमला मेरा सुनो। नबी पाक ने फरमाया सहाबा चुको कसम रब दी तुसी आई काम पे कर दे सो। ज़खीरा अहादीस च कोई एक हदीस मैनू दिखा देवे कि सहाबा किसी गल का इतराफ़ किया हो नबी पाक ने फरमाया कि नहीं कसम उठा के दसो। एक बार भी नहीं कदे मेरे नबी फरमाया। पर अज जद वारी आई ना तो नबी पाक ने फरमाया सहाबा कसम उठाओ। सहाबा अर्ज की कमली वालिया अल्लाह की कसम असी तुहाडा जिक्र पे कर दे सो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहड़ा अगला जुमला बोलिया ना मिलाद वालियो अपने मुकदरां ते नाज़ करियो। हजूर ने फरमाया तुसी जमीन दे फरिश्ते बह के मुहम्मद दे मिलाद दी खुशी पे मनांदे हो, खुदा फरिश्ते विच अरशा ते तुहाडे ते नाज़ पिया करदा है। खुदा तुहाडे ते नाद पिया करदा जिहड़ा जमीन ते बह के मुहम्मद दा मिलाद मना रहे मेरा जिक्र कर दे। और सहाबा ते हर वेले मिलाद दीआं महफलां हर वेले ओ वेड़े च हथ कार वल ते दिल यार वल। हजरत अम्मार बिन यासिर मेरे नबी दे बड़े चहेते सहाबी आप दे सारे खानदान ने बड़िया मारा खादिया नबी पाक दे जिक्र पीछे। आप दे दो छोटे छोटे बेटे एक दिन बाहरों खेल दे घर आए थे वेख्या ते बाबा जान काम पे कर दे ते लब पे हिल दे करीब आके पूछे अबू जी की पे कर दे हो। ते अबू जी फरमान लगे बेटा मैं अपने महबूब दा जिक्र पिया करना। बच्चे छोटे सन कह लगे अबू जी वो महबूब कौन है? फरमाया मेरा ही महबूब नहीं वो जग दा भी महबूब है रब दा भी महबूब है। आख्या अबू जी तुसी दसो ना महबूब है कौन ते किवें दा है। हुण हजरत अम्मार बिन यासिर ने जिहड़ा रंग पेश कीता मेरा दिल करदा मैं तुहानूं आदम चिश्ती मरहूम कोलों दा तर्जमा करवा के देवां। हजरत अम्मार बिन यासिर ने फरमा बच्चो की दसा मेरा माही किड्डा सोहणा है। आदम चिश्ती फरमांदे ने तू मेरा महबूब नी जिन्नू वेख के जन शर्मा अद्धी राती दिन चढ़ जावे जो मुख तू निकाब हटावे जे ओ खोले पल जुल्फां दे तेरा ही राह भुल जावे बिजली डरती लिशक न मारे मता बेअदबी हो जावे जे ओ जावे सैर चमन सारा गुलशन शीस नवावे जे ओ पावे हथ फुल्लानों हथ फुल्लां विच रल जावे हुसन महीदा जिदी जाल न झली जावे आदम डा
ही सानू किधरे नजर नया वे आज मेरा सोना माही सानू किधरे नजर आया। बच्चे करीब होके कहते हैं अबू जी महबूब एडे सोने ते नाता पे पढ़ दो ते सानू भी हुजूर दी ना सिखाओ। मैं मिलाद अर्ज करा मिलाद क्यों कर बच्चे कहने लगे अबू जी सानू भी नबी पाक दी ना सिखाओ असा भी पढ़नी है। बाप ने फरमा बेटा तुसी छोटे हो नाता पढ़ दे गली च जाओगे ते अबू जान नु खबर होगी ते को काफिर थप्पड़ मारेगा। ते बच्चे बोल के कहने लगे अबू जी आप ही तो कह दियो कि महबूब सोना बड़े ते जेडे सोने पीछे मार पैंदी है ते पई पवे। अबू जी तुसी ना सिखाओ हजरत अम्मार बिन यासिर ने नबी पाक दी शाह जी ना शरीफ सिखाई। तुसी भी ना रात नु जदों काम तो आउंदे हो ना ते बच्चों दे नाल बह के टीवी फिल्मा ड्रामे ना वेख्या करो। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕੱਲ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾ ਅਦਬ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਨਾਤਾਂ ਸਿਖਾਇਆ ਕਰੋ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਾਕਿਆ ਤੋਂ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ। ਕਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਕਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਤਯਬਾਦਾ ਕੋ ਵਾਕਿਆ ਕਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਦਿਆਨਤ ਅਮਾਨਤ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਸੱਚਾ ਹੋਣਾ ਕਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਿੱਧਕ ਉਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ औलादा नु नबी पाक दी सीरत सिखाओ। इतना बड़ा इत्तेमाए अपने घरां च एक बारी अख बंद करके झाती मारो कि तुहाडे घरां च हुजूर दी सीरत दीआं कितनीआं किताबां ने किताबां कितनीआं ने। टीवी हर घर च मौजूद है पर सरकार दी सीरत दी किताब नहीं। अपने घरां च नबी पाक दी सीरत ते तयबादी कुतुब लिया के रखो ताकि तुसी भी पढ़ो औलाद भी पढ़े औलाद नु पता लगे मां बाप दा अदब ते एहतराम कीजिए गिरामी कदर। हजरत अम्मार बिन यासिर ने ना सिखाई ते बच्चे नात पढ़दे बाहर निकले। इधर चौक च अबू जाल पे आवे उन्हें वेख्या कि यह बच्चे नबी दी नात सारे आम पे पढ़दे। करीब आके पुछदा किहदे बच्चे हो बच्चे कहन लगे असी हजरत अम्मार बिन यासिर दे बच्चे हाँ। उन्हें पूछा एक ही पढ़ दे हो ते बच्चे नबी पाक दी नाता पढ़न लग पे नाता पढ़न लग पे। नौजवान अबू जाल ने बड़े नु थप्पड़ मारे आओ निके नु ठुड्डा मार दे कदे बड़े नु ठुड्डा मार दे कदे छोटे नु थप्पड़ मार दे। नौजवान किसे आउण जान बल ने वेख लिया मक्के दा चौधरी पिया मार दे। उन ख्याल आया मैं जाके बच्चों के बाप नु दसा जिहड़े वेले जाके दरवाजा खड़काया हजरत अम्मार बिन यासिर तो शरीफ ले आए। आने वाले ने आखिया तेरे बच्चों नु अबू जाल पिया चौके च मार दे। फरमाया चौधरी होवेगा अपने घरे होवेगा क्यों मेरे बच्चे नु पिया मार दे। आने वाले ने आख्या नबी दियां नातां पढ़ दे नाता पढ़ देने चौधरी मार दे। हजरत अम्मार बिन यासिर ने फरमाया कि नबी दी नाता दी वजह तो मारा पे खांदे ने नाले आपने जड़ा जुमला बोले आओ आ फरमांदे ने बेशक पुत्र ठंडे अखियां दी ते घर विच करन उजाला पर इना नालो बद के कालिया जुल्फां वाला। आउन वाले नु ख्याल आया बाप दा दिल सख्त हुंदा मैं मां नु दसां। आख्या माई जी तुहाडे बच्चे नु अबू जाल पिया मार दे। मां तड़प गई ते कहन लगी कौन होवे मेरे बच्चे नु मारन वाला क्यों मार दे मेरे बच्चे की बिगाड़े। आख्या बच्चे नबी दियां नातां ते नबी दा जिक्र पे करदे ने। मां कह लगी जे नबी दे जिक्र तो पे मार पैंदी है ना ते मां बोल के कहन लगी बेशक पुत्र ठंडे अखियां दी ते पुत्र प्यारे मां जे पुत्र मेरे लख भी हो उदी जुल्फ तो खोल घुमावा। सहाबा ते अपने वेड़िया च बह के नबी पाक दी गल्लां करदे रहंदे सन।
उते दो भी होंदे ने ते यार दी महफिल सजा लैंदे ने, लखां भी होंदे ने ते यार दी महफिल सजा लैंदे ने। असीं क्यों ना यार दा जिक्र करिए। शायद लब्बा साहब जदों नबी पाक दा विसाल होया ना, ते हजरत अबू हुरैरा मदीने दे चौक च बैठ जांदे ने, जिहड़ा गुजरदा उहनूं दामन पकड़ के ना ते पुछदे ने तू हजूर नूं वेख्या सी? जे उहने कहना ना जी मैं हजूर दी ज़ियारत कीती सी, तुहानूं छोड़ देना। ते जे किसे कहना नहीं मैं हजूर दी ज़ियारत नहीं सी कीती, ते उहनूं मदीने दे चौक च बिठा के कहना चल आ बैठ, मैं तैनूं दसां रब ने मेरा माही किड्डा सोहणा बनाया सी। ਉਹ ਬਹਾਨੇ ਢੂੰਡਦੇ ਸਨ ਯਾਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ? ਯਾਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਖਿਰ 'ਤੇ ਆਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਬੈਠਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲੇਗੀ? ਆਖਿਰ 'ਤੇ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਬੈਠਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਤਨੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਉਣ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? आया तो सारिया उमतों तो बाद जन्नत तू सारे तो पहले जाना है। एक करम नहीं उस रसूल दा, आया सी सारिया उमतों तो बाद जन्नत सब तो पहले जावांगे। मिलाद मनाया करो उस रसूल दा जिन्हें तुहानू ते मैनू अपनी उम्मत च शुमार कर लिया। यार अंबिया ते दुआवां करदे रहे कि अल्लाहुम्मा जअलनी मिन उम्मति मुहम्मद, या अल्लाह मैनू मुहम्मद दा उम्मती बना दे। ते असां ते दुआ भी नहीं कीती, सोहणे सानू अपनी उम्मत च शामिल फरमा लिया। यार सारे असीं दुआ करिए सजदे च ते आखिए सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला। असीं सजदे च सुबहान रब्बी अल आला पढ़ने आ ते मेरा नबी सजदे च भी कहंदा है रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली। दुनिया ते आए ते रब्बे हबली उम्मती। शबे मेराज बुलाया रब ने ते उथे अल्लाह ने पूछा मंगो की मंगदे हो? आख्या उम्मती। दुनिया तो जावन दा वेला आया ते आखिरी लफाज ए सन रब्बे हबली उम्मती। गिरामी कदर हजरात जदों कब्र च रखे गए ना, ते हजरत कुसम बिन अब्बास, हजरत अब्बास दे बेटे मेरे नबी दे चाचाजाद, आ फरमाते ने मैं आखिरी बंदा जिहड़े नबी पाक नूं कब्र च रख के बाहर निकलिया। जदों कब्र अनवर च रख के हजूर नूं ते मैं बाहर निकलन लगा ते ख्याल आया आखिरी बारी फिर माही दी दीद ना कर लवां। फरमाते ने मैं दोबारा कब्र च उतर के नबी पाक दे चेहरे अनवर तों कपड़ा हटा के वेख्या, हजूर दे लब पे हिलदे सन। मैं कन्न ला के सुनिया ते आवाज आई रब्बे हबली उम्मती। वह नबी आवे तो तेनों मैनू याद करे, वह नबी जावे तो तेनों मैनू याद करे। उम्मती नूं शर्म नहीं आउंदी जिहड़ा पुछदा नबी दा मिलाद मनाउणा कित्थे लिखिआ है? वह जल्या तू ते हर साल नबी दा मिलाद मनावे ना, नबी दे इक बार उम्मती कहंदा हक अदा नहीं कर सकदा। असीं क्यों ना उस नबी दा मिलाद मनाईए जिहड़ा गारां च जाके ते कदे यारां च बह के साडे वास्ते रो रो के मेरा नबी दुआ करे। अल्लाह फरमाया अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम, ओ रसूल है जिहदा गुलाम मुसीबत च पै जाए मेरे माही कोलों बर्दाश्त नहीं आउंदा। रब्बे काबा दी कसम है पाकिस्तान च उम्मती बैठा होवे उहनूं तकलीफ आ जाए ना, दुख आ जाए, उहनूं खबर बाद च आउंदी है, मदीने खबर पहले पहुंच जांदी है। उम्मती कहंदा नबी दा मिलाद मनाउणा कित्थे लिखे? मिलाद मनाओ नबी दा, घर घर मनाओ, हर नगर मनाओ, हर गली च मनाओ, हर साल ते हर साल मिलाओ। गिरामी कदर हजरात अल्लाह ने कुरान मजीद दे अंदर ते हजूर दा मिलाद बयान किया, नबी पाक आप अपना मिलाद बयान किया। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह इस सोमवार नूं रोजा क्यों रखदे हो? हजूर ने फरमाया क्योंकि मैं इस दिन पैदा होया सां। नहीं समझे, असी अपना या बच्चों का बर्थडे मनाने साल बाद, मेरा नबी अपना बर्थडे ते मिलाद मना हफ्ते बाद। नबी पाक हफ्ते बाद अपना मिलाद मना दे, फरमाया मैं सोमवार का रोजा इस वास्ते रखना कि मैं इस दिन पैदा होया। गिरामी कदर हजरात इन्हों ही बर्थडे इन्हों ही मिलाद कहते हैं ना कि नबी पाक हर हफ्ते अपना मिलाद मना रहे। सहाबा के बाद रिदवान अल्लाह अलैहि मजमाई चाहे ते हजूर ने फरमाया की पे गल्ला कर दे? एक ने आख्या जी असा गल्ला पे कर रहे हैं कि हजरत आदम नु अल्लाह ने नजीउल्लाह बनाया, हजरत आदम अलैहि सलाम नु सफीउल्लाह बनाया। एक कहन लगा जी मैं आख्या अल्लाह ने हजरत नूह अलैहि सलाम नु नजीउल्लाह बनाया। एक कहन लगा जी मैं कहन लगा हजरत इब्राहिम नु खलीलुल्लाह बनाया, इस्माइल नु ज़बीहुल्लाह बनाया, दाऊद नु खलीफातुल्लाह ते सुलेमान नु नबीउल्लाह, हजरत मूसा नु कलीमुल्लाह ते ईसा नु रूहुल्लाह बनाया। हजूर ने फरमाया सारे चंगे पर रब ने मुहम्मद नु हबीबुल्लाह बनाया है।
आप मेरे नबी अपनी शाना बयान कर रहे गिरामी कदर हजरात मैं ते मिला दे कहना नमक रुतबा करा बयान की उस पे मिसाल दा रुतबा करा बयान की उस पे मिसाल दा सानी न कोई आमिना माई दे लाल दा इधर भाई मेरे वाल वेखो कुछ नहीं होया बार तुसी सारे एक बंदा उठ के जांदे ना इनू कहंदे ने पेड़ चाल माजरत ना नाराज ना होना ए पेड़ां दा काम होंदा एक पेड़ जिधर चलदी ना सारियां उधर टुर पैंदियां उन पता नहीं होता क्यों जा रही है मगर पेड़ चाल लफज तो सुने होगा जुमला और एक गल मैं तुम्हें मुहब्बत अर्ज करना कि नबी पाक का जिक्र छड़ के जो बंदा सज्जे खब्बे अगे पिछे वेखदा ना फिर मदीने आवाज आती है साढ़े नाल सोना कोई होर लग गए जिदे वाल वेखी जाना है हजूर का जिक्र हम तन गोश होकर सुनिया करो हूँ रात तकरीबन डेढ़ हो गए भाई शाहिद लब्बा साहब ने मैनू मौजूद दिता अपनी मर्जी का एक अद मेरी मर्जी कर दे तो गल होर दी होर होनी सी हूँ आओ आखिर तो इन्होंने आख्या कि मैंने हजरत खाजा वैसे करनी तो जुब्बे वाला वाक्य जरूर सुनाया जे जे जाग दो तो मैं सुना देव भाई आखो बोला हाथ किन्ने नहीं चुकया नाल का बंदा फट के चुके बोलो सुभान अल्लाह मैंने पता रात डेढ़ बजे बंदा सुभान अल्लाह कह जोगा रहा ही नहीं और मैं भी की करा मेरी वारी रात ढाई बजे तीन बजे होंगी रोजाना मैं बस जल्दी जल्दी तुम्हें हजरत खाजा वैसे करनी तो जुब्बे वाला वाक्य सुना देव एक दिन नबी पाक ने अपना जुब्बा मुबारक उतार के हजरत उमर फारूक नु दिता दे के फरमाया अली ते उमर दो साबर फरमाया ए मेरा जुब्बा संभाल के रखिया जे जे किसी ने मेरा उवैस मिले उन्होंने मेरा जुब्बा देके आख्या जी कि हजूर फरमा दे ने मेरा जुब्बा पहन के मेरी उम्मत की बख्शे की दुआ कर दे याद रखियो नौजवानों हजरत खाजा वैसे करनी मुस्तजाबुद दावात सन मुस्तजाबुद दावात उन्होंने कहते हैं जिहड़ा जिहड़ी दुआ करे रब कबूल फरमा लैंदा है पूछा गया या रसूल अल्लाह नूं मर्तबे क्यों मिले ने हजूर ने फरमाया मां की खिदमत की वजह तो मुस्तजाबुद दावात सानू कोई आके कहे ना कि फलां जगह महफल हो रही तो उत्थे पीर साहब आने ने उन्हां दी दुआ कबूल होंदी है असी परचियां लिख के देने असी सब मेरी अम्मी लई दुआ करे मेरे अबू लई दुआ करे मेरे कारोबार लई मेरी औलाद लई दुआ करे अल्लाह मैनूं पुत्र देवे दुआ करने ना असी दुआ कराने अपने वास्ते ते अपने वास्ते कमली वाले तेरी उम्मत ना प्यार तू सदके जावां पता लगा वैस दिया दुआवां कबूल होंदिया ने हजूर ने जुब्बा भेज के फरमानू आखी मेरी उम्मत दी बख्शे दी दुआ कर दे वेख कमली वाले दा अपने नाल प्यार वेख हजरत उमर फारूक ने जुब्बा दे के फरमाया जुब्बा संभाल के रखा जे ओ जुब्बा हजरत शाह गौस अली पानीपति कलंदर रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने मैं एक बार यमन गया ते मैनू खबर मिली इत्थे ओ जुब्बा जिहड़ा हजूर ने हजरत खाजा उवैसे करनी नूं भेजिया सी फरमांदे ने मैं ज़ियारत करन गया आप फरमा ने ज़ियारत करके तो मैं ख्याल आया मैं नबी पाक का जुब्बा पहन के ना देखा फरमा ने मैं पहन के झूम रहा ते अचानक दिल विच मेरे शैतान ने वसवसा डालिया कि पता नहीं जुब्बा हजूर दा है कि नहीं आप फरमा ने मैं झूमदे झूमदे अचानक जमीन वल वेख्या ते मैं हैरान रह गया कि साया जुब्बे का भी कोई नहीं तो मेरा भी कोई नहीं ओ नबी पाक का जुब्बा पाके जिन्होंने नबी पाक ने पहनिया यार हजरत यूसुफ ने अपनी कमीज ते जुब्बा उतारिया फरमाया मेरे अब्बा जी दिया अखियां ते रखिया जे इस हाबू भी कमीसी हाजा फा अलकूह वाला वजह अभी याति बसीरा जेड़ा कपड़ा ते जुब्बा ते कमीज ते कुर्ता लग जे यूसुफ दे जिस्म दे नाल ओ ते अखियां दा नूर वापस करा देंदा है ते जेड़ा मेरे नबी दे जिस्म ना लगे हैं उस जुब्बे दी क्या अजमत दे के फरमाया मेरा जुब्बा ले जाओ जाके उवैस नु दिया जे ते उन्हें आख्या जे मेरी बख्श मेरी उम्मत दी बख्श दी दुआ कर दे वेला गुजर गया नबी पाक दे विसाले पाक तो बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक आप दे विसाले पाक तो बाद जद हजरत उमर फारूक खलीफा बने ना ते आप हज करन मदीने तो मक्के आए मक्के आके आपने पैगाम दिता कि जद यमन दा काफिला हाजियां दा आवे ते मेरी मुलाकात कराया जे अर्ज की थी हजूर यमनियां दा काफिला आया आपने फरमा उन्हां नूं नहीं बुलाना मैं चल के जावांगा किसी के घर वजीर आजम आ जाए तो अचानक ही आ जाए उन्होंने किवें चाह चढ़ की किसी के घर सैयदजादे मुर्शिद आ जाए तो चाह चढ़न
उमरे फारूक वे जेड़ा 22 लख मुरब्बा मील दा कल्ला ही वारस आप जदों यमनिया दे काफिले चाहे तो उन्हें उठ के इस्तकबाल किया हजूर तुसी अमीरुल मोमिनीन तुसी सानू बुला लेंदे आपने फरमाया नहीं यार ने ड्यूटी लाई सी ना यमनिया विच खलो के हजरत उमरे फारूक ने फरमाया तुहाडे विच कोई ओवैस है एक ने दूसरे वाल दूसरे तीसरे वाल वेख्या उन्हें अर्ज की हजूर साडे च ते कोई ओवैस नहीं मगर हजूर जेड़े ओवैस दी तुसी ते गल करदे हो ना ओ ते पूरे यमन च ही कोई नहीं इस नाम दा ते कदे बंदा सुनिया ही नहीं हजरत उमरे फारूक ने फरमाया है ते सही एक बंदा उठ के कहन लगा हजूर ओदी निशानी की है को कबीले दा सरदार है अमीरुल मोमिनीन किसे शहजादे दे बारे पूछदे होवोगे फरमाया नहीं हजूर किसे मुल्क दा बादशाह है फरमाया नहीं अर्ज की थी हजूर कौन है ओदी को निशानी आपने फरमाया सुनिया ओदे जिस्म ते बरस दी बीमारी है उन्हें दुआ की थी ते बीमारी ठीक होगी बस एक हाथ दे उते दिरम दे बराबर सफेद निशान बाकी रह गया सारे कहने लगे हजूर नहीं असी नहीं जान दे कोई होर निशानी आपने फरमाया ऊंट दी खल दा लिबास पहन दे जी हजूर नहीं जान दे असी नहीं जान कोई होर निशानी फरमाया छोटे छोटे बच्चे नु पत्थर मार देने वो कहंदा बच्चों पत्थर जरा छोटे मारिया करो बच्चे कहंदे ने डर गए ओ वैस कहंदे ने डरदा नहीं तुसी पत्थर बड़े मार दियो खून निकलदा खून बह जाए ते वजू टूट जांदा है पत्थर छोटे मारिया करो तुहाडी रीझ पूरी हो जाए मेरा वजू बच जाए मैं राती रब नाल गल्लां करनियां आउंदियां ने लोग कहन लगे हजूर असीं उहनूं नहीं जाणदे कोई होर निशानी आपने फरमाया सुणिया जदों लोग हसदे ने ओह रोंदा है ते जदों लोग रोंदे ने ओह हसदा है लोग कहन लगे हजूर असीं नहीं जाणदे हजूर ओहदी कोई होर निशानी फरमा करन मोहल्ले च रहंदा हजूर नहीं फरमा ओहदी मां दा नाम बेदार बीबी हजूर नहीं जानदे फरमा ओहदे बाप दा नाम आमिर है हजूर नहीं जानदे फरमा कबीले दा नाम मुराद है हजूर असीं नहीं जानदे अचानक एक बंदा उठ के खड़ा हो गया ते कहन लगा हजूर तुसीं किधरे ओहदी गल ते नहीं पे करदे फरमा कौन कहन लगा मेरे चाचे दा बेटा है पर हुजूर ओ ओ ओ इतनी औकात दा ज़ाहरी तौर ते मालिक ते नहीं के वक्त दा अमीरुल मोमिनीन ओदे बारे पुछे ओनों ते दे मोहल्ले च कोई नहीं जानदा हजरत उमर फारूक दी चीख निकल गई रो के फरमा लगे आई ते यार ने ओदी निशानी दसी हजूर ने फरमाया सी दुनिया दियां गलियां च ओनों जानदा कोई नहीं ते आसमान दियां गलियां च फरिश्ते गल्लां ही ओदियां कर देणे हुण सुन्नी मां दा पुत्तर बोले सुभान अल्लाह आई ते यार ने ओदी निशानी दसी अर्ज करदा है हुजूर मेरे चाचे दा बेटा है ते ना ते ओदा ओवैस है मगर हुजूर ओनु ते पूरे यमन च जानदा भी कोई नहीं ओदा ते वाकिफ ही कोई नहीं ओ ते जंगलां च रहंदा है आपने फरमाया ओए हज मुकम्मल करके ते मौला अली नो हजरत उमर फारूक फरमा लगे चल जेड़ी सरकार ने ड्यूटी लगाई अतोफा नबी पाक दा ओनु देख के आईए एक रवायत में पढ़िया सारिया च नहीं एक रवायत में पढ़िया कि हजरत बिलाले हबशी फरमांदे मैं भी नाल जाना हजरत उमर फारूक फरमा लगे तुहानू ते नबी पाक ने फरमाया नहीं जामन वालों हजरत बिलाल फरमान लगे जे नबी पाक ने जामन वालों नहीं फरमाया ते हजूर ने रोकिया भी ते नहीं हजरत उमर फारूक फरमांदे ने बिलाल तू क्यों जाना चाहना है ते हजरत बिलाल हबशी फरमांदे ने उमर फारूक जी इश्क दियां ते मेरियां भी बड़ियां तुम्मां ने पर मेरा दिल करदा मैं ओनू वेख के आवां जिहदियां कमली वाला इश्क दियां तुम्मां पा के गए मैं ओनू वेख के आवां वाह इश्क तेरे बल्ले बल्ले नौजवान हजरत उमर फारूक हजरत बिलाल हबशी ते मौला अली अल मुर्तजा शेर खुदा यमन चाहे आगे गली गली पुछदे ने इत्थे किथे ने ओवैस नु वेखिया आवे सारे यमन वाले ने अर्ज की दी लजपला इत्थे ओवैस नु जानदा ही कोई नहीं हजरत उमर फारूक ने फरमाया आई मेरे यार ने ओदियां निशानियां दसियां नौजवानों तीनों साहब टुले टुले जंगल दे अंदर आए आवाजा मार दिने ओवैस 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 कोई आवाज ना आई हजरत उमर फारूक ने फरमाया मौला अली तुसी इधर तलाश करो मैं इधर जाना पिला तुसी इधर जाओ जिन्हों ओवैस मिल जाए दूसरे नु बुला ले आज नौजवान साहब ओवैस नु पे ढूंढ देने सारा जग साहबा नु ढूंढ दे साहब ओवैस नु पे ढूंढ देने हजरत बिलाले हबशी फरमा देने जंगल दे किनारे ते नहरे फरमा देने मैं नहर दे किनारे ते नार जा रहे हूं देखिया सामने ऊंट दी खल दा लिबास है एक दरवेश बैठा है ना
बिलाले वुजू पिया करदा है। हजरत बिलाले हमशी करीब जाके फरमान लगे तेरा ना ओवैस उन्हें वुजू कर दिया कर दिया। अपनी निगाह उठा के हजरत बिलाल वल वेखिया ओदे लबां चो निकलिया कहन लगा अल्लाह हजरत बिलाल होश च आए। हजरत बिलाल ने फरमाया मैं हूं इतने वैस बैठा वेख्या तीनों सहाबा दरिया नहर के किनारे जा रहे थे वेख्या सामने ऊंट की खल के लिबास वाला दरवेश जा रहे। हजरत उमरे फारूक अपनी जलालत ने फरमान लगे रुक रुक गए। करीब आके फरमा देने तेरा नाम की है कहंदे ने अब्दुल्ला अल्लाह दा बंदा। हजरत उमरे फारूक फरमा देने अल्लाह दे बंदे सारे ही ने मैनू ओ ना दस जिहड़ा मां ने रखे है। फरमा देने अम्मी ने ते ना उवैस रखे है। हजरत उमरे फारूक फरमा देने तू है इत्थे बैठ गए तारुफ हो रहे। आपने फरमाया मैं उमरे फारूक अमीरुल मोमिनीन ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे छोटे भाई मौला अली उल मुर्तजा सहाबी रसूल ने ते आओ बिलाल जिहदे इश्क दियां अरशां फरशां ते धुमां ने। हजरत वैसे करनी ने बड़ा इस्तकबाल कीता ते अर्ज कीती हजूर मेरे भले पाग हजूर दे सहाबा चल के आए ने। नौजवानों गल्लां शुरू हो गई। हजरत उमर फारूक ने देखा कि फटिया पुराना लिबास वाला में धूड़े इस तरह करके ना अपनी जेब बिछू चंद दिरम दिनार निकाल के ना ते हजरत वैसे करनी दी तली ते रख के फरमा देने तेरी हालत वेख के लगदा तेरे को पैसे नहीं ते आ पैसे रख ले। तवज्जो मेरे हजरत खाजा वैसे करनी ने दिरम दिनार पकड़ के ना हजरत उमर फारूक की तली ते वापस रखे ते अपनी जेब बिछू एक दिरम निकालिया। दिरम रख के ना अपनी तली ते कहंदे ने जे गारंटी दियो कि आ दिरम खर्चन तक मैं जिंदा रहना है ते होर ले लेना। हजरत उमर फारूक फरमान लगे गारंटी तो कोई नहीं ते हाथ जोड़ के कहंदे ने सोने जे एदी गारंटी नहीं ते होर लैके मैं की करना है। ऐसा फकर दा शहनशाह फना फिर रसूल दे मुकाम ते बैठा है। हजरत उमर फारूक फरमावन लगे तेरा दिल नहीं सी करदा नबी पाक नु वेखना में तू मदीने क्यों नहीं आया। इश्क दी तार छिड़ गई। हजरत तो वैसे करनी रजी अल्लाह तआला फरमा लगे असले च मेरी अम्मी बड़े बीमार सन ना ते अखां तो नबीने सन ते मेरे तो सिवा उन्हां दा सहारा कोई नहीं सी। हजरत उमर फारूक जलाल चाके फरमावा लगे तेरी मां बोती सी साड़ियां मावां कोई नहीं असी ते अपनी कुल कायनात मखे छड़ के यार पिछे मदीने आ गए तू भी आ जा दो इधर भी इश्क दी रग फड़ गई। ते हजरत खाजा वैसे करनी फरमांदे ने हुजूर तुसां ते नबी पाक नु वेख्या ते मैं ते नहीं वेख्या जे मैं कुछ सवाल करा तो जवाब दोगे। फरमा जी पुछो। हजरत खाजा वैसे करनी कह लगे हजूर मैनु दसो नबी पाक दियां आ जिहड़ियां भावां मुबारक सन ए परवटे अबरू मुबारक ए आपस च मिले सन इस जगह बाल है सन या जगह खाली सी। हजरत उमर फारूक ने मौला वली अली वाल ते मौला अली ने बिलाल वाल वेख्या कहन लगे वेख दे ते रो सकदे गौर कीता निगाह उठा के यार वल वेख्या ही नहीं तेन की दसा कि सन। हजरत उमर फारूक फरमा लगे वेख दे ते रो सां पर कदे गौर नहीं किया। हजरत वैसे करनी हाथ जोड़ के कहंदे ने तुआन तुसा ते नबी नूं वेख्या मैं नहीं वेख्या तुहानूं ते वेखण दे नाज़ ने ते जे आखो ते मैं दस देवां। हजरत उमर ने फरमाया दसो। फरमांदे ने हजूर दे दोवें भावां मुबारक कबरू मुबारक आपस च मिले सन इत्थे गहरे बाल सन नबी पाक दे। हजरत मौलाना यार मुहम्मद फरीदी रहमतुल्लाह अलैह जदों यार दे अबरूआं दा जिक्र आया ते आप इरशाद फरमांदे ने दो अबरू यार दे खमदार वावा
दो अबरू यार दे खमदार वावा तिखी तलवार जौहर दार वावा दो अबरू यार दे खमदार वावा दो अबरू यार दे खमदार वावा गिरामी कदर हजरत तो वैसे करनी कहते हैं जी इजाजत दो तो एक सवाल होर करा फरमा जी तो तुसी सुभान अल्लाह घर जाके जरूर बोलिया जे हां अज तुसा मारिया रोंद मैं भी चलो अज बर्दाश्त करके टुट चलना चलो कद फिर सही ये उधार इंशाल्लाह उतारांगे किसे दिन हजरत ख्वाजा वैसे करनी अर्ज कर देने हजूर नबी पाक दिया आ उंगलियां मुबारक दी जोड़ है सन सहाबा फिर एक दूसरे वाल वेखन लग के की दसीए अर्ज कर देने मैं दसा फरमा दसो हजरत ख्वाजा वैसे करनी फरमा देने हजूर दे जोड़ मुबारक ते है सन मगर हाथ मुबारक एडे नाजुक सन के जोड़ नजर ही नहीं सन आते हजरत उमर फारूक ने फड़ के वैसे करनी नु सीने दे नाल लाया फरमा देने गल आज समझ आई है मदीने बैके नबी पाक दस दे रहे ने उबैस दे हाथों ते दी रब दे बराबर निशान कदे नबी पाक फरमा देने दी अखा दी मां दी अखियां नबी ना ने कदे नबी पाक फरमा दे सन उनु दुनिया दी गलियां च जान दा कोई नहीं सरकार तेरियां निशानियां दस दे रहे ने इत्थे बैके तू नबी दियां निशानियां पिया दसना है फरमाया पता चल गया है उंज ते तू नबी नु नहीं वेख्या पर कमली वाला तेरे कोल वसदा रहा है तू नबी कोल वसदा रहा सोना इत्थे वसदा रहा तू सोने कोल वसदा रहा है उस वेले हजरत उमर फारूक ने फिर जुब्बा दिता नबी पाक दा फरमा ले ओवैस मेरे नबी ने तेरे वास्ते अपना जुब्बा तोहफा भेजिया हजूर ने फरमाया मेरा जुब्बा पहन के मेरी उम्मत दी बख्शिश दी दुआ कर दे उस वेले वैस दी की हालत हुई मेरे को रंग ते नक्शा ते अल्फाज नहीं मैं बयान कर सका कुछ मैं इंज किताबा च पढ़िया कि चुम के नबी पाक दा जुब्बा मुबारक अखियां नाल मलिया सीने नाल लगा के ना ते हजूर दी खुशबू ते महक सूंघी हजरत ख्वाजा वैसे करनी पहाड़ वल टुर पे नाले मुड़ के कहन लगे सांप मेरे पीछे ना हो आया जे ख्वाजा वैसे करनी गार दे अंदर चले गए नबी पाक दा जुब्बा सामने रख ले आओ ते सजदे च रो के अर्ज कीती या अल्लाह आ तेरे यार ने जुब्बा भेजिया आई ते नबी पाक फरमांदे ने मेरा जुब्बा पहन के मेरी उम्मत दी बख्श दी दुआ कर दे अर्ज कर दे ना या अल्लाह नबी ओनी देर जुब्बा नहीं पहनना जब तक मेरे यार दी उम्मत नु माफ ना कर देवे नौजवानो ख्वाजा वैसे करनी रोई जा रहे आप रो के अर्ज कर दे ना या अल्लाह मेरियां रातां जिंदगी दियां जा के गुजर गईयां ने रातां रो के गुजारियां ने अर्ज कीती या अल्लाह जे मेरी लाज रह जाए मैनू कयामत नु मेरे माही दे सामने शर्मिंदा ना करी मेरे यार ने बड़े नाज़ां दे नाल जुब्बा भेजे आई अर्ज कीती या अल्लाह मेरियां रातां ते जगराते ना वेखी अपने यार दियां ज़ुल्फां दा सदका करके मेरे यार दी उम्मत नु माफी दे दे अल्लाह ने दिल विच इल्हाम फरमाया अल्लाह फरमा रो ना अच्छा नबी पाक दी एक हिस्सा उम्मत नु माफी दे दी अर्ज की दी अल्लाह और ज्यादा कर दे अल्लाह ने फरमाया बस रो ना तेरी दुआ ते शफा दे नाल असी नबी दी दो हिस्सा उम्मत नु माफ कर देवांगे अर्ज की दी अल्लाह और ज्यादा कर दे अल्लाह ने फरमा तेन हिस्सा माफी दे देवांगे अर्ज की दी अल्लाह और ज्यादा कर दे अल्लाह फरमाया बस रो ना कबीला रबिया ते मुजर दियां बकरियां दे वाला
ਕੀਤਾ ਜਿਨੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਤੇਰੀ ਸ਼ਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਚ ਜਾਣਗੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਆ ਅੱਲਾ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਦੇ ਇਧਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮਰੇ ਬਰੂਕ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਨਬੀ ਦਾ ਜੁਬਾ ਲੈ ਕੇ ਕਿਧਰੇ ਬੈਸ ਦੀ ਰੂਹ ਪਰਵਾਦ ਨਾ ਕਰ ਜਾਵੇ ਆਪ ਦੌਣ ਕੇ ਗਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹੇ ਦੇਖੇ ਖਾਜਾ ਬੈਸ ਸਜਦੇ ਚ ਨਹੀਂ ਹਿਲਾ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੈਸ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਖਾਜਾ ਬੈਸ ਨੇ ਸਿਰ ਉਠਾਇਆ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲਜ ਪਾਲਾ ਕਿ ਦੋ ਗੜੀਆਂ ਹੋਰ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸਾਰੀ ਉਮਤ ਬਖਸ਼ਵਾ ਲੈਣੀ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਵੈਸੇ ਕਰਨੀ ਦੀ ਸ਼ਫਾਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦੇਵੇਗਾ ਉਹ ਖਾਜਾ ਵੈਸੇ ਕਰਨੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਸ਼ਕੇ ਰਸੂਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇੰਜ ਕਮਾਇਆ ਕਿ ਰਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਖਾਜਾ ਵੈਸੇ ਕਰਨੀ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਤਜ਼ਕਰੇ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਕੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਈ ਸ਼ਾਹਿਦ ਲੱਬਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਦੀ ਬਾਈ ਆਦਿਲ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਅਹਬਾਬ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਵਾਖਿਰ ਦਵਾਇਆ ਅਨਿਲ ਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।